जय वैदिक। मेरा नाम सुनीता देवी है। हम डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर से बिलोंग करती हूँ। और ये वैदिक की खुराक हमने कुछ टाइम पहले आंटी जी को दी थी। तो आज हम आंटी जी से मिलने आए हैं। तो आज जानते हैं कि आंटी जी को इस खुराक खाने से क्या क्या बेनिफिट हुए हैं। तो अगली आवाज़ हमारी आशा आंटी जी की। मेरा नाम आशा है और गाँव प्यार की हूँ। मेरा घुटनों में दर्द होती थी जी और सांस फूलता था, उससे कुछ फर्क है। जी। आंटी जी आपको घुटनों की प्रॉब्लम थी और सांस की। हाँ जी। तो आपको इस खुराक खाने से अब ठीक है आप? इस खुराक खाने से ठीक है। तो आप लोगों को क्या बोलना चाहते हैं? मैं लोगों को ये बोलना चाहती हूँ कि आप भी वैदिक खुराक खाओ और अपने फिट हो जाओ। ठीक है।